हेलो दोस्तों, अभी हो रहे हैं शाम और मैं आ रखी हूँ यहाँ पे ताईज लोगों के घर। अभी हम लोग ला रखे हैं ये वाला घास जो कि यहाँ पे इकट्ठा कर दिया है और यहाँ पे ताईजी जो है अपने पता नहीं क्या कामों में लगी हुई है और यहाँ पे खा रहे हैं लोग माल्टा। ये है चंदू और यहाँ पे दोनों बहनियाँ खा रही है और वहाँ से वो भी आ गए घास लेने के लिए। खत्म है निशा, घास खत्म होगा, चुपचाप अपन घर नहीं से। ये है माल्टा, काफी मीठे हो रहे हैं तो अब हम लोग इनको एंजॉय कर रहे हैं। गाइस खट्टे हो रहे हैं तभी कह रही है मीठे हो रहे हैं। मिट्टू नैना कसम से नहीं खट्टे हो रहे हैं।